करायचं. Hello, good morning. This is Vijay Rathore here from CLM India branch. So today is God given a good day. So I bless you all for a healthy life. I need your blessing and prayers. Thank you. No pain. This and this side less. No pain. Little pain, eh? But this is painful, eh? This is painful. Little painful. This no pain. This no pain. This no. All right, count down the shot. This one take care. लूज कर दीजिए आपको. पेन ठीक फुल आपका इधर से ठीक है थोड़ा ही पेन होगा बताइएगा तो मैं पूरा बियॉन्ड लिमिट खींच रहा हूँ इधर पे ये अभी पेन होगा चेक करिए सेल्फ बाय सेल्फ पेन तो बताइए ओके ये ग्रोथ नहीं कर रहा ना बड़ा नहीं हो रहा ना ऐसा ही है काफी टाइम से कोई टेंशन कोई टेंशन लूज कम कराइएगा जितना पेट बाहर निकलेगा ये कर्वेचर इतना अंदर आएगा इसलिए प्रेग्नेंट लेडीज को अक्सर प्रेगनेंसी की बहुत प्रॉब्लम होती है कुछ दिन बाद धीमे धीमे बाहर देते रहना शुरू कर बहुत लोग ऑफ लेना
लंबी सांस लेके छोड़िए। सर हमेशा ऊपर, ये दाढ़ी यहाँ नहीं आनी चाहिए। अभी मैं बताऊंगा, ये जो गड्ढा देख रहे हैं आप, ये यहाँ पैसे हाथ रखिए, इसके बाद ऐसे नीचे करिए, लॉक हो गया ना, इसके नीचे कभी मत जाइए, गला कभी नहीं खराब होगा। खड़े होइए, कान पे हाथ रखिए, एकदम बॉडी लूज है, मेरे ऊपर एकदम लूज। कर बैठिए। लूज। ओके, बैठिए। इस साइड काम होगा, नो दिस साइड। ये जो सराउंडिंग है ना, इससे इतनी प्रॉब्लम होती है। अब ये रीढ़ की हड्डी इनकी 2 इंच की है, 2.5, इतनी मोटी होती है रीढ़ की हड्डी। इसके सराउंडिंग में इतना गर्त है। अब हमको पहुंचना है रीढ़ की हड्डी के अंदर। मेरा वेट 67 kg, इनका वेट कम से कम 9300 kg है। अब मैं कितना प्रेशर दूंगा अंदर, ये बहुत वेरी करता है, बहुत वेरी करता है। लूज करिए बॉडी को, उस साइड में। एकदम रिलैक्स है, एकदम लूज बॉडी। डन, चलिए। 50 ग्राम में शरीर काम तो आया, सीधा हो गया। इसके लिए एक ब्रेस आता है जी, इसमें डालिए, काफी हद तक सुधर जाएगा। ठीक है, नहीं तो ये एक टाइम करते करते इसके ऊपर आ जाएगा, ये चीज इतना पेनफुल हो जाएगा आपके लिए। रमेश, ये इसके लेवल में आना चाहिए। नहीं नहीं, ये चीज ये उठना नहीं चाहिए। ये तो ठीक है। रमेश, लूज लूज, थोड़ा नीचे जाएगा, थोड़ा नीचे, बस रिलैक्स रिलैक्स रिलैक्स, ढीला ढीला चिल्ला लीजिए, दर्द चिल्ला लीजिए, कोई बात नहीं।
out, no problem. But don't make it tight. तो यहाँ पे हिप का पूरा रिलेशन आपके बैकबोन से हो गया। हाँ। तो 8, 9, 10 done. पूरा इसके लेवल मान लीजिए। अब ये चीज नहीं उठती है। ठीक। क्या ये उल्टा? रुकिए एक मिनट देखो तो एक मिनट इधर इधर तीन का तुरंत आइए यहाँ या यहाँ नहीं है ये इसमें नहीं ये okay okay turn back this time हाँ चलो बोलो लंबी सांस लीजिए छोड़ दीजिए नहीं कल कोई अपॉइंटमेंट नहीं अब कोई अपॉइंटमेंट नहीं अब कोई अपॉइंटमेंट नहीं 28 तक सर मशीन बना लेते हैं This is too much. परसों मेरे बच्चे का वो है कल पूरा दिन हमको सबको इनवाइट करना है खाने पीने का अरेंजमेंट करना उसमें आप परसों बच्चे करके रात को फ्लाइट में निकल जाना है हाँ फिर मैं 27 को आऊँगा 28 को फिर यहाँ पे अपॉइंटमेंट आ रही ध्यान देते means
ಇಲ್ಲ ನನಗೆ ಕಾಣ್ತಾ ಮಾತಾಡ ಇದಕ್ಕೆ ಇವಡೆ बोली नीचे सांस लेते हैं लंबी सांस लीजिए छोड़ दीजिए ആൾക്കാരുടെ ശരീരം അനുസരിച്ച് ചെയ്യേണ്ടി വരുന്നു इधर के मारे और सही चल रहा है लंबी सांस लीजिए सर छोड़ दीजिए अंडरस्टैंड मैंने उनको यहाँ पे भी है यहाँ पे यहाँ का MRI एक्सरे नहीं है आइए मैं आपको दिखाऊं ये चीज़ बहुत डाउटफुल है आइए मैं आपको दिखाऊं क्या चीज़ है ये हमको खुद देखिए अभी ये मस्कुलर दर्द है शिफ्टिंग आपको हुआ यहाँ पे मेरा शिफ्ट हुआ है चला फिर भी बाकी तो अभी पूरा खुद दिख रहा है सब कैसे लंबी सांस लीजिए छोड़ दीजिए वो नहीं बोला तो मैं बोला कि बहुत पेनफुल होता है मैं बात सर बोल सकता है लंबी सांस लीजिए छोड़ दीजिए ओके सर सीधा भैया रमेश और नीचे करो कमर से थोड़ा नीचे रखो नंबर चलाना बटक करो हाँ मुंह बंद रखिएगा नाक से 3 बार लंबी सांस एकदम रिलैक्स होकर छोड़िए ठीक है लेते रहिए सांस हालेलुया बहुत आराम से धीमी सांस लीजिए पूरा यहाँ से यहाँ तक गया पूरा एकदम जीवन वापस आने दीजिए धीमे सांस आएगा बहुत धीमे आएगा इजी है बहुत हल्के में सांस लेने की मुश्किल है पाइप से पानी छोड़ता है ना छाव से ऐसे गया पूरा यहाँ से
सांस लीजिए, रिलैक्स लीजिए, ठीक है, पूरी बॉडी रिलैक्स लीजिए। यहाँ पे कैच तो नहीं आया, पूरा सर पूरा खुल गया पूरा, गुड, सब रिलैक्स लीजिए। आशा करते हैं We have hope with this. जैसा मिला है करने पे उससे तो लग रहा पूरा खुल गया है। अब जो बताएंगे ऐसा करने के लिए, ये चीज़ बहुत इम्पोर्टेंट है। उसको अगर केयर कर लिया उन्होंने, 1 महीना ध्यान दे दिया, और एक्सरसाइज का भी हम नहीं रुकेंगे, अब एक्सरसाइज होना करते रहेंगे, ये प्रॉब्लम दोबारा नहीं आएगी। आंसू आ गया है, कोई बात नहीं, जब बच्चा पैदा होता है तो रोता है, अब ये नया जीवन है। एक्चुअली में ये करने के बाद जो हम लोग की लैंग्वेज में है, दैट इज कॉल्ड न्यू बॉर्न बेबी, इसीलिए हम लोग 3 दिन कंप्लीट रेस्ट, फुल रेस्ट होता 3 डेज। नेक करने के बाद 3 दिन कंप्लीट रेस्ट होता है। देखिए कंडीशन होती है जस्ट लाइक न्यू बॉर्न बेबी। जो हड्डी ऐसे थी या ऐसे थी, उसको मैंने टक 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 सही बना दी। अब सालों से यहाँ पड़ी हुई थी, तो यहाँ पे खिंचाव ज़्यादा होगा। हम नई जगह पे लाए, वहाँ पे अभी एकदम ताज़ा है, तो यहाँ पे पकड़ना बहुत ज़रूरी है, कंक्रीट की तरह। 3 दिन रखा, उसके बाद स्लाइड हटाया तो टिका रहेगा, आज ही डाला आज ही हटा दिया बैठ जाएगा। तो 3 डेज, 1 सेकंड में तो लगा होगा जीवन गया। लेकिन वही इसका सीक्रेट है, यही आपको जीवन आ गया वापिस। कारोबार होके उठेंगे सर, हमेशा सीधा नहीं उठेंगे, उठ जाइए, स्ट्रॉन्ग हो जाइए। जब सांस लेके छोड़िए तो अच्छी, आगे नहीं झुकेंगे, ठीक है, सामान उठा के ट्विस्ट नहीं हो, ठीक है, मिनिमम 1 मंथ तो नहीं ही करना, एकदम 2 वीक होता है, 14 डेज होता है, आप कोशिश नहीं करें, क्योंकि आपका बॉडी बड़ा है, यू आर टॉल हैंडसम, ठीक है, बट टोन नहीं है सर, ठीक है ना। तो इसलिए अभी जिस जगह पर आपको प्रॉब्लम थी वहाँ पर उसे टोन लाना है, पर्टिकुलर यहाँ पे थोरासिस पे, ठीक है। और यही मेरे ख्याल से आशा करते हैं यही सिस्ट्री है, या कुछ है नहीं वैसे, जिनको तो चार में ग्रेडल्स है, वही है, तो मेरे ख्याल से कोई नुकसान तो नहीं है, तो दिमाग में आ जाता है, टच करते एक बार फील हो जाता है। वॉक चलिए, कहीं पे भी कैच है, कहीं पे भी पेन है, सर बताइए। पैर में बहुत प्रॉब्लम था, चलने से। No, he's walking straight now. अब बचाएंगे सर इसको, और एकदम सीधा इस चीज को प्लीज अब फ्यूचर में मत करिए। दिस इज माय थ्योरी, मेरा रिसर्च है टॉपिक है। क्योंकि आजकल के टाइम में हम मोबाइल ऐसे, किताबें ऐसे, हर चीज ऐसे है। ये एक नॉर्मल चीज मैं बता रहा हूँ, कोई लाइव चला पूरी दुनिया देख रही है, सबके लिए बता रहा हूँ। गर्दन ही ज्यादा खराब होता है और यहाँ ही ज्यादा खराब होता है, क्योंकि सबसे ज्यादा इस्तेमाल इसी करते हैं, इसको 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 इस्तेमाल करते हैं, इसको इस्तेमाल करते हैं। यहाँ क्यों नहीं खराब होता? क्योंकि ये बहुत कम यूज होता है और लिमिटेड यूज होता है, तरीके से यूज होता है, जैसा हमको बनाया है पुराने में। इसको हम ओवर यूज करते हैं वेट के लिए। गर्दन को आजकल तो मोबाइल मालिया हो गया है, इसलिए मेरी थ्योरी मैंने शुरू की है, और इस पर कम से कम 1000 लोग मैंने ट्राई कर चुका, और इसका अभी तक 1.5 साल हो गए, वो गर्दन प्रॉब्लम नहीं है, नहीं आई है। बैंगलोर में अभी मैं रिव्यू करता रहता हूँ, 1.5 साल हो गए तक गर्दन प्रॉब्लम नहीं आई है। इसको आप बंद कर दीजिए और ये बंद कर दीजिए, ठीक है। कुछ भी उठाना है सीधा झुक जाइए और सीधा उठाइए, जैसे जिम में लोग करते हैं, ये चीज सीधी रहती है। जब वेट खाना होता है ना, ऐसे उठाते हैं, ना कि ऐसे है, ये चीज नहीं आती, ठीक है। ये आपका तो ग्रेड 5 है, ऑपरेशन कंडीशन का, ठीक है। बैक, नेक, आइसोमेट्रिक, हॉट वाटर फर्मेंटेशन, फूड हैबिट,
टर्निंग हैबिट एंड वन मोर थिंग मैंने बता दिया, ठीक है, सब सीखिए, ठीक है, क्योंकि करने के बाद हम एसी नहीं रखते, ठीक है, ये बॉडी का टेम्परेचर हम नहीं बोल सकते। आप कोशिश करें सर, इनको रिकॉर्ड कर ले सारी चीज़ें, Okay. जिससे कि भूलेंगे नहीं, Yeah. ठीक है, फिर मैं क्या Okay, thank you. प्लीज कम। സാറേ, ഈ വീക്കിൽ നല്ല ബിസി ഉണ്ട്. കുഴപ്പമൊന്നും മീൻസ് എനിക്ക് സൺഡേ ഒരു മാരേജ് വർക്ക് ഉണ്ട്. അപ്പോൾ ഈ संडे मैरिज वर्क होने की मिनिमम നിങ്ങൾ ഒരു 3-4 മണിക്കൂർ നിൽക്കും, 3-4 മണിക്കൂർ നിൽക്കും, ഓവർ സ്ട്രെയിൻ ആവും. സൺഡേ ഇനിയിപ്പോൾ ആ സൺഡേയിൽ മാരേജ് വർക്കിൻ്റെ കുറേ ഇതുണ്ട്. അങ്ങനെ ഉണ്ടെങ്കിൽ 28-ാം തീയതി കഴിഞ്ഞ് ചെയ്യുന്നതാണ്. ഇന്ന് ഞാൻ പോയി കഴിഞ്ഞാൽ പിന്നെ 28-ാം തീയതി തിരിച്ചു പോകും, അത് കഴിഞ്ഞ് ചെയ്യും. കാരണം മിനിമം ഫസ്റ്റ് 3 days വേദന മാറാൻ എന്തെങ്കിലും ടാബ്ലറ്റ് ടാബ്ലറ്റ് ഒഴിവാക്കാൻ വേണ്ടി എന്തൊക്കെയാണ് നമ്മൾ ചെയ്യുന്നത്? ഇവിടെ ഭയങ്കര കല്ലിൽ ചെക്ക് ആ അത് സ്ട്രെയിൻ ആയി, ഇത് ഫുൾ സ്ട്രെയിൻ ആണ്. ഒരു കാര്യം ചെയ്യും, പിന്നെ ഫിസിയോതെറപ്പി എടുക്കും, ഫിസിയോതെറപ്പി എടുത്ത് അത് വെച്ചിട്ട് ആശ്രമം കിട്ടും. 28th ആകുമ്പോൾ എന്താ ഡേറ്റ് സാർ? 28th വരുമോ? 28th ഇവിടെ ഉണ്ട്. അപ്പോൾ 28th നമുക്ക് അപ്പോയിൻമെന്റ് എടുക്കാം. എന്നാൽ നെക്സ്റ്റ് സൺഡേ ആണ് ഇതല്ലോ. ഈ ചൊവ്വയുടെ അടുത്ത ചൊവ്വ സാർ. അപ്പോൾ അപ്പോയിൻമെന്റ് എനിക്ക് എത്ര മണിക്ക് വന്നു? Hey guys, this is Vijay Rathore here, and thanks for your blessing and prayers. Hope for the best, and I'm just praying for everyone so that God heal every single person who is suffering from the pain and problems. So take care, bye bye.